अस्सलाम वालेकुम। दरियाए तवी की ताज़ा तरीन सूरत हाल की अपने लाइव अपडेट है। पानी की मिसाल काफ़ी तेज़ है, दिखाना इधर पानी काफ़ी तेज़ी से आ रहा है, बढ़ रहा है पानी। अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ो मान में रखे। इधर भी वीडियो चेक करें पानी कितनी तेज़ी से जा रहा है। अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ो मान में रखे। अलर्ट रहे तमाम दोस्त।